हेलो दोस्तों, आज डे 21 ऑफ 30 डेज 30 वीडियो चैलेंज का। तो आज मैं आपको कुछ दिखाने वाला हूँ। जो मैं पिछले वीडियो में आपको घास का दिखा रहा था कि मैंने घास उगा रहा था और उस घास के माला को मैं गणेश मंदिर से लेके आया। सेम माला में मुझे कुछ मिला और ये है रेन लिली। इसका कलर नहीं पता, इसके बहुत सारे कलर आते हैं। तो रेन लिली का एक बेहतरीन पहचान है कि वो घास जैसा तो दिखता है, लेकिन उसकी जड़ में ऐसा आप कांदा कांदा मिलेगा। तो वो रेन लिली है, वो नॉर्मल नहीं है, वो रेन लिली है, वो घास नहीं है। तो उसको फेंकिएगा मत अगर आपको कहीं मिल जाता है तो। और अगर आपको कहीं पे रेन लिली उखाड़ना भी हो तो उसको कांदा के साथ उखाड़िए, इसी में उसका जड़ होता है। तो ये मेरे को खूब सारे रेन लिली मिल गए हैं, इनको मैं नए पॉट में पॉट कर लूँगा और देखते हैं फिर क्या कलर आता है। मिलते हैं हम अगले वीडियो में। बाय बाय।